भारत अभियान चला, सबके स्वास्थ्य का कर ध्यान चला, नमस्कार, मैं हूं मुक्ता और आप देख रहे हैं दूरदर्शन। स्वच्छ भारत एक ऐसी मुहिम जिसकी कोशिश है भारत को स्वच्छता का पर्याय बनाने की। जी हां, जिसकी कोशिश है कि विश्व के पटल पर जब भी भारत का नाम लिया जाए तो यहां की सांस्कृतिक विविधता, यहां के प्राकृतिक सौंदर्य और यहां की भौगोलिक विविधता ही लोगों के जहन में आए, न कि यहां की गंदगी। एक खूबसूरत साफ सुथरी आबोहवा की कल्पना हम कर रहे हैं और इस सपने को साकार करने की कोशिश है 2019 तक। आइए हम भी कोशिश करें ना कि इस महासागर का हिस्सा बने, भले ही एक बूंद की तरह, लेकिन ये बूंद जब सागर में गिरेगी तो सागर का हिस्सा बन जाएगी। बहुत सारी कोशिशें हो रही हैं वैज्ञानिक स्तर पर भी, समाज बदल भी रहा है। कई इको फ्रेंडली प्रोजेक्ट आए हैं सामने उभर कर जिन्होंने स्वच्छता की मुहिम में अपना साथ दिया है। आज के इस कार्यक्रम में हम इन सब पर बात करेंगे, लेकिन आपको ये भी बताएंगे कि एक आम परिवार भी इस मुहिम में कितनी मदद कर सकता है। जी हाँ, मणिपुर का एक ऐसा ही गांव है हराइरो, और उस गांव में वहाँ के बच्चों ने जैसे पढ़ना अपनी जिम्मेवारी समझा है, वैसे ही स्वच्छता अभियान में साथ देना भी अपनी जिम्मेवारी को समझा है। अपने कर्तव्यों को उन्होंने पहचाना और उसके बाद पूरे अधिकार के साथ अपने अधिकार भी लिए। वहाँ के प्रशासन ने भी उनकी मदद की और अब उस गाँव में सभी मूलभूत सुविधाएँ मौजूद हैं। आइए देखें कैसे बदला उस गाँव का लाइफस्टाइल। Harauro, a native village of Manipur, 15 km away to the north from the heart of Imphal city, mostly inhabited by the villagers whose main occupations being agricultural farming. Being a farmer and due to the lack of per capita income and literacy, these villagers had been struggling to get proper benefits of sanitary latrine, safe drinking water as well as sanitation. By the hard workings and supports of the Village Water and Sanitation Committee Harauro, the villagers are now benefited with all the entitled provisions under Swachh Bharat Mission. As a support and encouragement to the development works of Village Water and Sanitation Committee Harauro, 5 students of different schools and colleges voluntarily, without anyone's instigation and without an objective to earn money, have been cleaning and disposing the wastage from every nook and corners of the village. For the betterment of younger generation in my village Harauro, and so as to protect everyone from any kind of diseases or illness, we have started conducting such cleanliness program every day. With an aim to keep the village clean and serene and for the betterment of the younger generation, these 5 social activists have been conducting such dedicated activities every early morning before they go for their schools and colleges. In fact, we start our duty every morning as early as possible, that is from 5 a.m. to 7 a.m. After completing this duty, we have to get ready for our school again. Our village Harauro has transformed a lot. I mean the lifestyle of our villagers have improved a lot. To facilitate every villagers under Swachh Bharat Mission, namely, providing sanitary latrine to every household, providing safe drinking water to everyone, keeping the village clean and serene, as well as planting trees and plants and preventing deforestation to maintain a favorable climatic conditions. In an attempt to maintain and get safe drinking water throughout the year,
We have restricted and prevented everyone since 2013 from cutting down trees or plants from the hills where our reservoir and tube well is constructed. Above that, the Village Water and Sanitation Committee have planted 2,500 teak plants so far in every free spaces at the hillocks. In developing a nation, all the citizens should be aware of having proper sanitation, benefits of safe and pure drinking water, and of course the importance of having a sanitary latrines in every households. Priyanka Bharti? Haan. ए शारदा विमल हरिया सब इधर आओ। ये प्रियंका बहुत नाम है इनका। अपनी इज्जत और स्वच्छता की खातिर अपने लगन के दूसरे दिन ससुराल छोड़ने की हिम्मत दिखाई और अपने मरद से शौचालय बनवाने की मांग की। सुना उसने? जब सोच और इरादा नेक हो तो सब सुनते हैं, जैसे इसके मरद ने सुना। स्वच्छ भारत मिशन, एक कदम स्वच्छता की ओर। आप भी अपने घर में शौचालय बनवाएं और इस्तेमाल करें। जहां सोच वहां शौचालय। तो देखा आपने, कोशिश अगर की जाए तो किस तरह एक आम आदमी भी खास बन जाता है और कोई भी सपना पूरा होने में कोई कसर नहीं रहती है। मणिपुर के लोगों ने पूरी तरह से ये बात हमें साबित करके दिखा दी है और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इस स्वच्छ भारत मिशन में चार चांद लगा रहे हैं। वो किस तरह? जी हाँ, इको फ्रेंडली कई ऐसी टेक्नोलॉजीज आ रही हैं जो स्वच्छ भारत को और खूबसूरत बनाती जा रही हैं। बायो डाइजेस्टर टेक्नोलॉजी, ये भी इसी तरह की कोशिश है जो न केवल भारत को स्वच्छ करती है बल्कि हमारे पर्यावरण के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत खूबसूरत है। इस टेक्नोलॉजी को किस तरह आगे बढ़ाया जा रहा है, क्या है ये टेक्नोलॉजी, इसके बारे में जानने के लिए आज एक खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। वी हैव आदित्य सकुजावेदास। बहुत बहुत स्वागत है आदित्य आपका। आदित्य, स्वच्छ भारत की मुहिम में DRDO जो ये टेक्नोलॉजी लेकर आया उसे आप आगे बढ़ा रहे हैं, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहते हैं कि है क्या? देखिए, बायोडाइजेस्टर टेक्नोलॉजी है, ये एक आपका DRDO को ऐसा आविष्कार है जो आर्मी को नहीं बल्कि जो नॉर्मल जनता है उसको भी ये काफ़ी अच्छी तरीके से सक्सेसफुली सर्व कर रहा है। टेक्नोलॉजी क्या है कि जितना भी आपका इसमें मलमूत्र जाता है, आपका जितना भी फीकल डिस्चार्ज जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, वो आपका पानी में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आम भाषा में समझाएं, जैसे हम लोग खाना खाते हैं ह्यूमन बीइंग, तो हमारा जो डिस्चार्ज है जिस तरीके से वो एक फीकल के मैटर में एंड यूरिनेशन से निकल जाता है, वैसे ही उसके टैंक के अंदर कोई बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरिया का मेन जो आपका बाहर निकलता है वो पानी और साथ में गैसेस बाहर निकलती है, वो ब्रेक डाउन हो जाता है। तो इस तरीके से ये एक प्रोसेस चल जाता है। इसके प्रोसेस के बाद जितना भी पानी बाहर निकलता है उसको हम प्रॉपरली यूज़ कर सकते हैं, कहीं पर भी पानी उसका प्योर होता है तो इसका हम इरिगेशन एंड हॉर्टिकल्चर पर्पस के लिए प्रॉपरली यूज़ कर सकते हैं। टॉयलेट में जो पानी फ्लश के लिए यूज़ करते हैं, ये टेक्नोलॉजी उस पानी को रीयूज़ करवा देती है। एक प्रोसेस होता है, इसके अंदर बैक्टीरियाज डलते हैं, बैक्टीरियाज के हिसाब से वो प्रोसेस होकर बाहर पानी के उसमें आता है। जो पानी की क्वालिटी है वो इतनी अच्छी है कि आप उसको नॉर्मल रिवर के अंदर इरिगेशन पर्पज़ के लिए, बिकॉज वो रिच इन न्यूट्रिएंट होती है आपकी पानी की क्वालिटी, तो उसको आप रीयूज़ कर सकते हैं उस तरीके से। ये जो वाटर आता है ये किसी सीवरेज सिस्टम के साथ जोड़ा जाता है? जो इसका पानी आता है बाहर, आप इसको अगर हम एग्जाम्पल में लेके चले कि जैसे आपका डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज लगी होती हैं, आपने ऊपर का स्ट्रक्चर बनाया, नीचे इस टैंक के साथ इसको कनेक्ट कर दिया, आप जब ये टैंक से इसको आप सिंगल हाउस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, 10 घरों के साथ, अनलिमिटेड नंबर ऑफ घरों के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, उसके हिसाब से इसमें से फर्मेंटेशन होकर पानी बाहर निकलता है। तो एक इसको एक मिनी सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट भी कह सकते हैं, तो जिसके अंदर से आपका जो मेन एक्सपेंडिचर वगैरह है वो काफ़ी कम हो जाता है। जी, तो हम जब टेक्निक को डिस्कस कर रहे थे आपने बताया कि उसमें एक और पार्ट रहता है जो अगर उसे रिमूव कर दिया जाए, हाँ जी, तो वो वाटर ग्राउंड वाटर में तब्दील हो बिल्कुल, जाता है। जो उसका आउटलेट रहता है टैंक का, उसको अगर हमको यूज नहीं करना है तो हम इसके अंदर ग्राउंड वाटर रिचार्ज कर सकते हैं। तो इसके अंदर एक सोक पिट क्रिएट करके इसके अंदर हम डाल सकते हैं, जिसको आम भाषा में सोखता बोला जाता है। तो जब जो भी इससे पानी निकलता है, अगर हमारे पास बाहर का निकास कहीं पर भी नहीं है, तो इसको हम सोखते में कलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो जाए।
अब इसका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि ये टेक्नोलॉजी जो है ऑक्सीजन के बिना काम करती है जी। अगर ऑक्सीजन के बिना काम करती है जो इसके अंदर कीड़े मकौड़े एंड पैथोजन लेवल है वो रिड्यूस हो जाते हैं, ऑलमोस्ट निल हो जाते हैं इस चीज़ के अंदर। तो जो भी इसमें से पानी बाहर आता है वो एक फ्रेश वाटर की तरह बाहर आता है जो हम रीयूज़ कर सकते हैं। इवन अगर ग्राउंड वाटर में भी जाए तो वो ग्राउंड वाटर एंड ग्राउंड को पल्यूट नहीं करता है। लेकिन जब हम बात करते हैं आदित्य किसी स्पेशल माहौल की, क्या किसी एक पर्टिकुलर एरिया में ही ये टेक्निक सक्सेसफुल है या कहीं भी आप इसे यूज कर सकते हैं? देखिए, इसका जो आविष्कार हुआ था इस टेक्नोलॉजी का, अगर मैं थोड़ा सा पीछे लेके चलूँ, 1996 के अंदर इसका आविष्कार हुआ था एंड इसका आर्मी के लिए आविष्कार हुआ था जी। डीआरडीओ ने बिल्कुल डीआरडीओ लेकर आया था, तो वहाँ सियाचिन ग्लेशियर के अंदर हुआ था। इसका मेन जो कारण क्या था इसका होने का, इतने टेम्परेचर में जहाँ टेम्परेचर आपका -50 तक चले जाता है, -50 डिग्री तक चले जाता है जी। वहाँ पे आपका ह्यूमन वेस्ट का डिकम्पोजिशन नहीं हो पाता है एंड आने वाले टाइम में जैसे कभी पानी की शॉर्टेज होती है तो वहाँ पे बर्फ़ पिघला के पानी पै जाता है। इनडायरेक्टली आप उसी पानी को पी रहे थे जिसकी वजह से सारी प्रॉब्लम्स वगैरह एंड बीमारियाँ वगैरह फैल रही थी। इसी चीज़ को देखते हुए डीआरडीओ ने ये टेक्नोलॉजी लेकर आई है। इसका बेनिफिट देखते हुए इसको आगे जाके नॉर्मल जनता के लिए भी लेकर आई ये सारी चीज़ें। तो टेम्परेचर इसके अंदर कोई बार नहीं है। अगर मैं सबसे बड़ा एग्जांपल लूँ, आपकी हमारी इंडियन रेलवेज है जहाँ पे टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है जी। आपकी इंडियन रेलवेज माइनस से लेके +50-60 डिग्री तक टेम्परेचर में हर जगह पे जाती है, घूमती है जी। जहाँ पे टेक्नोलॉजी सक्सेसफुली रन कर रही है। वाटरबॉर्न डिसीज इंडिया में एक बहुत बड़ा इशू है, तकरीबन 5 लाख बच्चे इसी वजह से हर साल यहाँ मर जाते हैं। यही बात गाँव में होती है, हम नदियों के किनारे मल मूत्र विसर्जित करते हैं और वही पानी फिर हम पीने के लिए प्रयोग करते हैं। तो ये मान लिया जाए कि रूरल एरिया में भी ये टेक्निक पूरी तरह से काम करती है। बिल्कुल सक्सेसफुल है रूरल एरिया के अंदर। अगर आप देखेंगे तो हर जगह पे अगर ये टॉयलेट के साथ ये टेक्नोलॉजी बन जाए एंड सब लोगों का होता है कि ओपनली आपका डेफिकेट करते हैं, ओपन में जाके मलमूत्र जैसे आपने बताया करते हैं, अगर ये टॉयलेट के साथ ये टेक्नोलॉजी, हम ये नहीं कह रहे कि हर एक घर के अंदर भी एक एक बन जाए, आप 10 घरों को जोड़ के कुछ करके एक इसके अंदर ये टैंक बना दिया जाए एंड इसी पानी को आप इतने प्रॉपर तरीके से यूज़ कर सकते हैं कि सामने आपकी इतनी बड़ी इरिगेशन फील्ड है, तो जो भी आप नेचर को से ले रहे हैं आप उनको वापस दे रहे हैं जी। तो एक साइकिल मेंटेन रहता है आपका एंड उसको प्योर फॉर्मेट में दे रहे हैं जिससे आपका कोई पोल्यूशन वगैरह नहीं कर रहे हैं। ये एक पंथ और दो काज है बिल्कुल। लेकिन आदित्य जब गांव की बात करते हैं, आपकी वहां तक भी पहुंच हुई है बिल्कुल, वहां की मानसिकता में इस तरह के बदलाव लाना, क्योंकि जब खर्चे की बात आती है कि ये बनाना पड़ेगा, एक पूरा प्रोजेक्ट है अपने आप में, या दूसरी बात करें कि नहीं हमें ओपन ही ठीक है, तो इन दोनों चीज़ों का कैसे सामना करते हैं? देखिए, मैं इसके लिए एग्जांपल देना चाहूँगा। मैं साउथ में एक बारी एक गांव के अंदर गया था वहाँ पे सर्वे करने के लिए एंड वहाँ पे मैं बहुत शॉक्ड था। वहाँ पे देखा कि लोगों के घर में टीवी लगे हुए हैं, डिश लगे हुए हैं टीवी। तो जब उनसे नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया कि आप टॉयलेट क्यों नहीं बना रहे हैं, आप टीवी के ऊपर स्पेंड कर रहे हैं, हर जगह पे इतना खर्चा कर रहे हैं, टॉयलेट क्यों नहीं बनवा रहे हैं, सबका यही कहना था कि सरकार की ये ड्यूटी है। अगर वो हम एक मानसिकता निकाल दे दिमाग से एंड अपने ही बारे में सोचे कि एक टॉयलेट, आप कहीं पर भी जाएंगे, जहाँ भी आप किसी भी फीमेल से पूछेंगे टॉयलेट, वो कहेंगे बहुत ज़रूरी है जी, बहुत ज़रूरी है टॉयलेट उनके लिए, बिकॉज सुबह सुबह उठ के जाना पड़ता है या फिर रात के अंधेरे में उनको जाके जाना पड़ता है। तो अगर हम ये मानसिकता निकाल दें कि ये खाली सरकार की ड्यूटी है एंड उसकी एक ओनरशिप भी हम खुद ले लें, तो ये बहुत सक्सेसफुल हो सकती है जी। और सरकार भी लगातार मदद दे रही है, फाइनेंशियली भी मदद कर रही है, पर ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि हम आवाज़ उठाएं। एक परिवार नहीं तो गांव में कलेक्टिव लेवल पर हम ये बात कर सकते हैं। कितना खर्चा आ जाता है इस टॉयलेट को बनाने में? देखिए, टॉयलेट को बनाने में जितना खर्चा है वो एक नॉर्मल टॉयलेट को आता है, उतना ही इसमें खर्चा आता है। जो मेन टेक्नोलॉजी पार्ट है इसकी, उसमें भी जितने जैसे आप कोई भी टेक्नोलॉजी बनाएंगे उसके हिसाब से खर्चा आ जाता है। बट ये टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा स्केल्ड नहीं है, तो इसका एक बैक्टीरिया होता है जो प्लांट्स में बनता है जी। तो उसकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाती है। जहाँ पे ये टेक्नोलॉजी स्केल्ड होने लगेगी वहाँ पे ये टेक्नोलॉजीज के बेनिफिट्स दिखेंगे, वहाँ पे इसकी बैक्टीरिया जनरेशन प्लांट जिसको बोलते हैं लगेंगे, तो उसके ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी कम हो जाएगी। माने जितना ज्यादा लोग इस टेक्निक को अपनाते चले जाएंगे ये उतनी सस्ती होती चली जाएगी। बिल्कुल राइट। अगर हम बात करें रेलवे की, आपने जैसे बात किया, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा इशू है, रेलवे में टॉयलेट्स पे ट्रैक पर ही रह जाता है सारा जो गंदगी रहती है, वहाँ ये टेक्निक किस तरह काम करती है? एक रेलवे ऐसा एक एग्जाम्पल है इंडिया का, जो बिगेस्ट ओपन डेफिकेशन नेटवर्क है इंडिया के अंदर। राइट बिल्कुल। आपका जितने भी पहले टाइम में जितना भी आपका सब टॉयलेट ट्रैक्स के ऊपर गिरता था,
अब सरकार ने ये टैंक्स बनाने स्टार्ट करे हैं बायोडाइजेस्टर्स के लिए जी। तो जो भी इसके अंदर आपका वेस्ट जाता है ये फर्मेंट होके डिकम्पोज होके बाहर निकलता है पानी। आपका पानी नॉर्मल जो रहता है, जो प्योर वाटर होता है, जो अच्छी क्वालिटी का वाटर है, वो ट्रैक्स में गिरते हुए रहता है, जिससे कि आपको कीड़े मकोड़े वगैरह ये सब की प्रॉब्लम नहीं आती है, पोल्यूशन लेवल उससे कम खत्म हो जाता है बिल्कुल। जब आपने ये मुहिम शुरू की तकरीबन 1.5 साल पहले की आप बात जैसे कर रहे थे, तो किस तरह का माहौल आपको देखने को मिला और क्या आपको आप 1.5 साल के बाद लगता है कि नहीं कुछ बदलाव आया है? देखिए, जब हमने टेक्नोलॉजी इसको प्रमोट करनी स्टार्ट करी तो हर जगह से एक पुरानी टेक्नोलॉजीज़ के बारे में सबसे पहले सबको एजुकेट करने में काफ़ी प्रॉब्लम आई, बिकॉज आप एक जगह जाएंगे एक बंदे को समझाएंगे तो वो समझेगा तो आगे आपको हर एक को समझाना पड़ेगा जी। तो एक नेशनल लेवल पे इसके रिक्वायरमेंट है कि गवर्नमेंट के हिसाब से भी कि अगर वो इस टेक्नोलॉजी को प्रॉपरली प्रमोट करे, बिकॉज सबसे पहले टेक्नोलॉजी मेक इन इंडिया है, सेकेंडली स्वच्छ भारत अभियान के अंदर एक ऐसी ही टेक्नोलॉजी है जो किसी भी टाइप की आप बाद में जैसे मैनुअल स्कैवेंजिंग जिसको बोलते हैं, बिकॉज टैंक खाली करने की ज़रूरत नहीं होती है, उसके रिक्वायरमेंट नहीं होती है इस चीज़ में। सेकेंडली जितना भी इसके अंदर से जो एफ्लुएंट जो उसका बाहर आ रहा है वो एक रीयूजेबल एफ्लुएंट है, या फिर उसको लेट आउट कर सकते हैं जहाँ पर आपको ज़रूरत नहीं है। तो एक रिक्वायरमेंट है कि दोनों जगह से आपका एक पुश लगे, गवर्नमेंट के साइड से भी लगे, एक आम आदमी के साइड से भी, जो ये प्रॉपरली एजुकेट कर सके इस चीज़ को। अगर मैं 1.5 साल के स्पैन में देखूंगा काफ़ी बदलाव आया है, लोगों ने इसको अप्रिशिएट करना स्टार्ट करा है इस टेक्नोलॉजी को, बिकॉज ये टेक्नोलॉजी के एडवांटेजेस देखते देखते तो इस तरीके से इस चीज़ का काफ़ी प्रॉब्लम आगे जा आया सकते है। बिल्कुल, जब लोग आपसे बात करते हैं इस मामले में कि हमें ये बनाना है टेक्निक प्रॉपर, तो आपकी तरफ से कोशिश की जाती है, एक पिट बनाया जाता है जैसे आप जिक्र कर रहे थे, और हम इसके फ़ायदों में पढ़ रहे थे कि पानी भी इसमें कम लगता है, वो किस बिल्कुल तरह से? इसके अंदर पानी की रिक्वायरमेंट मिनिमम है, इसमें आप 2 लीटर भी पानी डाल सकते हैं, उससे भी जो है कि प्रॉपरली फ्लश उसके अंदर वो सिस्टम पहुँच जाए, बस टॉयलेट आपका पहुँच जाए तो अपने आप ही वो प्रोसेस काम करना स्टार्ट हो जाता है। ये कन्वर्जन कितनी देर में हो जाता? देखिए, इसका प्रोसेस टाइम होता है 48 to 72 hours, सिर्फ 72 घंटों में, बिल्कुल 72 घंटे में कन्वर्ट हो जाता है। जो इसके लिए टैंक साइज है, जैसे हम बात करें कि एक सिंगल फैमिली में कैसे होता है, तो उसी के हिसाब से हम कैलकुलेट करते हैं कि कितनी यूजेज है, तो इसका भी एक टेक्नोलॉजिकल प्रोसेस है बेसिकली, तो वो सारी चीज़ देखते देखते हम इस चीज़ को आगे करते हैं। तो आपके पास ऐसा कभी दोबारा नहीं आया, एक बार अगर ये लगा दिया गया ये इस तरह का टेक्नोलॉजी, तो उसके बाद इसको 5 साल या 10 साल बाद चेंज करने की भी जरूरत? बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है इस चीज़ को, अगर इसको प्रॉपरली यूज़ करा जाए तो इसके अंदर कोई ज़रूरत नहीं है इस चीज़ को चेंज करने के लिए। हम भी सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स वगैरह लेते हैं जब इसको लगाते हैं कि कोई भी फॉरेन पार्टिकल उसमें ना डालें, हम लोगों को एजुकेट भी करते हैं इस चीज़ के लिए क्योंकि ये प्रोसेस है इस तरीके से। और इसको बनाने में कितना समय लगता है? देखिए, बनाने के अंदर है कि ये आपका हम फैक्ट्री में बन के जा सकता है, साइट पे भी बन सकता है, टोटली डिपेंड करता है कि कितना बड़ा इसका टैंक साइज बनाना है, क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट होके भी जा सकता है, आपको कहीं पर भी आपका लग सकता है ये। तो अगर मैं इसको स्पष्ट भाषा में बोलूँ, इसका टेम्परेचर एक 9 bar है कि कहीं भी टेम्परेचर में लग सकता है, लोकेशन इसकी 9 bar है, अगर लोकेशन 9 bar बोले तो कहीं पर भी जाके लग सकता है। क्या ये टेम्परेरी भी यूज़ होती है? बिल्कुल, ये टेम्परेरी भी यूज़ हो सकती है, डिटैचेबल भी है ये चीज़ आपका। इवन ये है कि टैंक के अंदर अगर आपका एक ग्राउंड में लगा दे एक टैंक, जैसे आपका कहीं पर भी सपोज एग्जांपल लेके चले शादी होनी है, हर 6 महीने के बाद अगर शादी का पीरियड आता है तो टैंक को वहीं पर रहने दें जी, इस टैंक को बाद में फिर दोबारा से टॉयलेट के साथ कनेक्ट कर सकते हैं जी। तो ये एक रिसाइकल अपने आप प्रोसेस आपका चालू हो जाता है इस चीज़ में, जहाँ के आपको कि कभी कभार अगर लॉन्ग टर्म पीरियड में यूज़ ना हो, उसको फूड ना मिले, तो वो एक हाइबरनेशन स्टेज में चले जाता है, तो थोड़ा सा उसके अंदर बैक्टीरिया और डाल के वो दोबारा से रीजनरेट हो जाता है। बहुत ही बढ़िया बातें निकल कर आई हैं। हम स्वच्छ भारत की बात करते हैं, इस मुहिम की बात करते हैं, ये जागरूकता केवल अपने लिए नहीं होगी, हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए भी होगी, क्योंकि जिस टेक्निक को हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं वो इको फ्रेंडली भी है। आदित्य, समय और इजाज़त नहीं दे रहा, लेकिन चलते चलते आपसे मैं पूछना चाहती हूँ, इतनी यंग एज में आप इस प्रोजेक्ट के साथ जुड़े हैं, लोग समझते हैं कि नहीं ये क्या काम है, ऐसे में क्या अनुभव रहा है आपका? देखिए, अनुभव तो इसको बता सकते हैं काफ़ी मजाक वाला भी रहा है, जैसे कभी दोस्तों के बीच में बैठ के ये बातें करते जाए, बट हमको ये सोचना पड़ेगा कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है जी। अगर हम एक देश की सेवा कर रहे हैं इस तरीके से, इस प्रोडक्ट को लेकर आके और सारी चीज़ें करके, एंड इस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, अगर इसको मैं दोनों तरीके से सोचूं, कमर्शियली भी सोचूं तो बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, एंड नॉर्मली सोशली भी सोचूं तो इस चीज़ की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। आज भी देश के अंदर आपकी 60% जनता बाहर जाके डेफिकेट करती है,
जो एक बहुत बड़ा कारण है, लोग एयर पोल्यूशन के बारे में बात करते हैं, कोई भी ग्राउंड पोल्यूशन के बारे में इतनी ज़्यादा बात नहीं करता है इस चीज़ के बारे में, जो कि एक सरकार के लिए बहुत बड़ा प्रेशर है। जहाँ ग्राउंड पोल्यूशन होगा, अप्रॉक्सीमेटली आप देखें तो 6% हमारा GDP वाटरबोर्न डिजीजेस ओपन डेफिकेशन की वजह से खर्च होता है। तो वही चीज़ है कि हम उसको कंटेन कर सकते हैं कि एक प्रॉपर टेक्नोलॉजी एंड प्रॉपरली इसको यूज़ करके, एंड यही एक ऐसी टेक्नोलॉजी होगी जो आपको हर एक सिस्टम, हर एक एनवायरनमेंट के अंदर काम कर सकती है। आदित्य, कोशिश यही है कि जिस तरह यूथ आगे आ रहा है, बच्चे आगे आ रहे हैं, महिलाएं भी इस क्षेत्र में आगे आ गई हैं, स्वच्छ भारत का सपना हमारा पूरा हो, इसी कामना के साथ फिलहाल आपसे इजाज़त लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। अब लगता है कि 2019 तक हमारा सपना साकार होगा, क्योंकि कोशिश हो रही है, कदम बढ़ रहे हैं आगे, और यही एक एक कदम यकीनन हमें मंजिल तक ज़रूर पहुंचाएंगे। इस मंजिल में चलते चलते कई बार रुकावटें आएंगी, कई बार परेशानियां आएंगी, लेकिन हंसते खेलते भी कई बार रास्ते तय हो जाएंगे। इन्फोटेनमेंट के माध्यम से स्वच्छ भारत की कोशिश को हम पूरा करने की अब प्रयास करेंगे। कुछ बेजान लोग हैं जिन्हें हम कठपुतली कह देते हैं, लेकिन वो भी बहुत जानदार बातें कह सकते हैं। आइए देखते हैं। जल्दी करो बेटा, स्कूल के लिए देर हो जाएगी। चलो पापा, चलते हैं। हाँ हाँ, जल्दी चलो। एक मिनट बेटा। थू। अरे कुमार जी, ये क्या कर रहे हैं आप? थूक थूक कर आपने मेरी पूरी दीवार गंदी कर दी। अरे तो क्या हो गया, हर साल तो आप अपने घर की सफेदी करवाते ही हैं। गंदी हो भी गई तो इस साल सफेदी के पैसे वसूल हो जाएंगे। देखिए, ये तो कोई बात नहीं हुई, कल मैं आपके घर के सामने थूक कर चला जाऊं तो आपको कैसा लगेगा? अरे चलिए कोई बात नहीं, आगे से ध्यान रख लूंगा। अगले दिन। बिट्टू सुन तो बेटा, ये कचरा बाहर फेंक गया। बाहर कहाँ माँ? अरे भला ये भी कोई पूछने की बात है, बाहर सड़क पर माँ क्या ये सही होगा? स्कूल में तो टीचर ने हमें ये सिखाया था कि कचरे को हमेशा उसके अलग अलग प्रकारों के हिसाब से ही उसे कचरों के डिब्बों में फेंकना चाहिए। सही होगा? ये कैसे सवाल कर रहा है तू, जा फटाफट कचरा फेंक के आ। अरे माँ ये देखो, कोई हमारी घर के बाहर थूक के चला गया। ये कौन बदतमीज है जो बिना देखे कहीं भी गंदगी फैला रहा है? माँ जैसे हमने दूसरों के साथ किया वैसे ही हमारे साथ हुआ है। हम सबको प्रण लेना चाहिए कि जैसे हम अपने घरों को स्वच्छ रखते हैं वैसे ही अपने भारत को भी स्वच्छ रखेंगे। ये तो समझ गए स्वच्छता का मूल्य, पर आप कब समझेंगे कि ये दुनिया हमारी है, इसकी जिम्मेदारी अब हम पर है? कब तक आप इसे रुलाते रहेंगे, इसे कचरे का ढेर बनाते रहेंगे? ये मत भूलिए कि एक दिन ये दुनिया हमें आने वाली पीढ़ियों को सौंपनी है। किस मुंह से ऐसा अस्वच्छ संसार आप उन्हें देंगे? कचरा फैलाना बहुत आसान है, लेकिन स्वच्छ भारत की ओर कदम बढ़ाना बहुत मुश्किल है। बूंद बूंद से सागर बनता है, तो दोस्तों स्वच्छ भारत की ओर एक छोटा सा कदम बढ़ाइए और देखिए स्वच्छ भारत आपकी ओर कितने कदम बढ़ाता है। भारत को तुम साफ रखो मेरे दोस्तों, स्वच्छ निर्मल ये देश हमारा दोस्तों। गली गली में गंदगी है, कचड़ा कूड़ा फैला है, हर नदी सागर बनी कैसी मैली है। पावन गंगा यमुना देखो कैसी रो रही है, सोने की चिड़िया है हमारी भारत एक ही है। अब क्यों गंदी हो गई हमारी मातृभूमि, हमारी मातृभूमि। अब क्यों गंदी हो गई हमारी मातृभूमि, हमारी मातृभूमि। भारत को तुम साफ रखो मेरे दोस्तों। रश्मि है, मुन्नू का मल है भाभी, फेंक रही हूँ। इसमें क्या बड़ी बात है, बच्चों के मल में कोई कीटाणु नहीं। अम्मा डॉक्टर ने कहा है कि मुन्ने की उल्टियाँ और दस्त खुले में शौच के होने से फैलती हैं। बच्चे की मल हमेशा शौचालय में ही डालें, अगर शौचालय ना बना हो तो गड्ढे में डालकर मिट्टी डाल दें। ये बड़ी बात है। स्वच्छ भारत मिशन, एक कदम स्वच्छता की ओर। रुको,
सच्ची? खुले में शौच करने से खेल ही नहीं, सेहत भी खराब होती है। इन्हीं गंदे हाथों से जब हम खाना खाते हैं तो फैलता है डायरिया, जो हमें बीमार और कमजोर बना देता है। शौच के लिए शौचालय का ही उपयोग करें, बीमारियों को करें क्लीन। स्वच्छ भारत मिशन, एक कदम स्वच्छता की ओर। किसी कवि की लिखी पंक्तियां हमने पढ़ी थी, जिसके भाव यही थे कि अगर आप किसी का भला करना चाहते हैं तो उसका पहला कदम यही होगा कि ये वादा कीजिए खुद के साथ कि आप किसी का भी बुरा नहीं करेंगे। यही बात स्वच्छ भारत मिशन के साथ भी जुड़ी है। अगर आप चाहते हैं कि भारत को स्वच्छ देखें, स्वच्छ भारत में जिए, तो पहला कदम यही होगा कि आप गंदगी फैलाना छोड़ दें, जागरूक हो जाएं और अपने आप से किए इस वादे के साथ आगे बढ़ते चले जाएं। आज स्वच्छ भारत में इतना ही। फिर एक नए एपिसोड के साथ, एक नई कोशिश के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। लेकिन आप देखते रहिए दूरदर्शन। और हाँ, अगर आप इस कार्यक्रम के प्रति कोई प्रतिक्रिया देना चाहते हैं, अपनी बात हम तक पहुंचाना चाहते हैं, तो आप हमें लिख सकते हैं इस पते पर। हमारा पता है स्वच्छ भारत, कमरा नंबर 625, दूरदर्शन केंद्र, दूरदर्शन भवन फेज 2, कॉपरनिकस मार्ग, मंडी हाउस, नई दिल्ली 110001। आप चाहें तो हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है sp@ddkdelhi.org.in। और स्वच्छ भारत का कोई भी एपिसोड अगर आप दोबारा देखना चाहते हैं तो YouTube पर वो आपके लिए उपलब्ध है। फिलहाल दीजिए इजाजत मुक्ता को, देखते रहिए दूरदर्शन। नमस्कार।